शहतूत सिर्फ एक मजेदार नाश्ता नहीं है, ये ग़िज़ायत से भरपूर छोटे ताकतवर फल हैं। सबसे पहले ये विटामिन सी से लदे फंदे हैं। सिर्फ एक मिट्टी आपके मुदाफ़ती निज़ाम को मजबूत बनाने में मदद कर सकती है। थकावट महसूस कर रहे हैं? शहतूत में कुदरती मिठास होती है जो आपको बगैर किसी सुस्ती के तवानाई देती है। ये छूटे बीर लोहे से भरे होते हैं जो आपके खून को सेहतमंद और ऑक्सीजन से भरपूर रखने के लिए बेहतरीन है। अपनी खुराक में फाइबर की जरूरत है।